आज हम आपको बताएंगे पानी गर्म करने का हीटर कैसे बनाते हैं। सबसे पहले 2 ब्लेड लेंगे अपन, इसके दोनों बाहरी कोनों पे ब्लेड लिए अपन ने, बाहरी कोनों पे दोनों कारगर, दोनों कोने पे टाइट तार बांध दिया। ठीक है, इसको बराबर दूरी में, ये ताकि आपस में मिले नहीं और स्पार्क नहीं, इसलिए अपन ने ये लकड़ी लगा दी इसमें। ये लकड़ी लग गई इधर, और एक इसके ऐसी लकड़ी एक इधर भी लगा देते हैं, 3 भी लगा देते हैं, 3 भी लगा देते हैं। ताकि ये आपस में मिले नहीं और हमारी लाइट जो है फाल्ट नहीं होगी। ये इसके अंदर चाहे तो हम फेविक्विक से भी चिपका सकते हैं। तो ये हमारा तैयार हो गया वाटर हीटर। तो अब हम इसको ट्राई करेंगे गर्म पानी के लिए। इसमें और सेफ्टी के लिए अपन बीच में भी एक लगा देते हैं, इसे फेविक्विक से भी चिपका सकते हैं। इसमें थोड़ी बड़ी लेंगे अपन। ये इसमें ठीक तरह से फिट नहीं हो पा रही है, ट्राई करते हैं। चलो ठीक है, ये अपना हो गया वाटर हीटर तैयार। चलो उसको लेने दो। ये यहाँ टाइट होना चाहिए ताकि स्पार्क ना हो। इसके लिए अपन इसमें सोल्डर भी कर सकते हैं, जो कि अपने पास अभी अवेलेबल है नहीं, तो हम ऐसे ट्राई करेंगे। इसको हम मग में डालेंगे, का मग में इसको हम सपोर्ट लगा देंगे ताकि ये नीचे टच ना हो। ये हमारा हो गया। ये पिन इसमें लगाएंगे, रुक जा। ये पिन हम इसमें लगाएंगे। ये हमारा पेन जो छोटा पड़ रहा है, चलो ठीक है। अब चालू करेंगे। ये स्विच ऑन हो गया। ये जैसे कि आप देख रहे हैं पानी के बुलबुले आ रहे हैं इसमें, छोटे छोटे, देख पा रहे हैं आप? अगर हाथ डाले बगैर तो फिर ये पानी के बुलबुले आ रहे हैं, देख रहे हैं ना आप? तो ये बहुत ही जल्द, ये देखो बहुत ही जल्द गर्म होने लगेगा। ये आपका घरेलू नुस्खा है। जो हीटर आपको मार्केट में 150 से 200 के समथिंग ऊपरी प्राइस में मिलता है, वो आप घर पे भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये बन गया हमारा वाटर हीटर।